गाइस, कैसे हैं सब। उम्मीद है सब ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ फिर एक नई चैलेंजिंग वीडियो लेके आई हूँ। इसमें मैंने उबासी लेनी है मुंह खोल खोल के, और मुंह के आगे हाथ भी नहीं रखना है, ठीक है। तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आज का ये चैलेंज आपको कैसा लगा। तो चलिए आगे देखते हैं वीडियो में क्या क्या हुआ। और आज की इस वीडियो में मैं वॉइस ओवर नहीं करूँगी, ओरिजिनल ऑडियो ही इसमें जो मैं बोल रही हूँ ना वही मैं रखूँगी, और साथ में लाइट सा म्यूज़िक रखूँगी। तो प्लीज़ कैसी भी आवाज़ें निकली बताना कैसी वीडियो बनाई है। तो उबासी तो सबको आती ही है। और सच बताना कमेंट करके मुझे उबासी लेते हुए देखते किस किस को उबासी आई हैं, क्योंकि एक इंसान उबासी ले तो दूसरे को भी आ जाती है। प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना मेरी ये चैलेंज वीडियो देखते देखते किस किस को उबासी आई है, लिख के ज़रूर बताना नीचे कमेंट बॉक्स में। तो फर्स्ट टाइम ट्राई किया ये चैलेंज, कैसा लगा बताना ज़रूर। इस चैलेंज को यहीं पे मैं एंड करती हूँ। मिलती हूँ नेक्स्ट चैलेंज में। आगे कौन सा चैलेंज करना है कमेंट करके ज़रूर बताना। तब तक के लिए बाय बाय।